इस वक्त आपको अपडेट देंगे। पाकिस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। ये बताया जा रहा है कि ज़लज़ले के झटकों की शिद्दत 5.5 रिकॉर्ड की गई है। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, मरी में ये झटके महसूस किए गए हैं। इसके अलावा कोटली, आज़ाद कश्मीर, चिनोट, शोरकोट में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। इससे मुतालिक ताज़ा तरीन खबर जियो न्यूज़ आप तक पहुँचा रहा है। आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों, पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। ज़लज़ले की शिद्दत रिक्टर स्केल पर 5.5 रिकॉर्ड की गई है। अब से कुछ देर पहले इससे मुतालिक मज़ीद मालूमात हासिल हुई। आपको ये बता दें कि ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। पाकिस्तान